तो यहाँ से हमारी यात्रा जो है कुछ स्टार्ट हुई है। 5 किलोमीटर है गौरीकुंड और अभी हम लगे हैं इतनी लंबी लाइन में। ये आदमी ये भाई तो बोल रहा है पहली बार चलाना गाड़ी, और ये अभी चलाने का स्टाइल देखना आप इनका। 1 मिनट लगेंगे भगवान के पास पहुँचने के लिए, 1 मिनट। ये सीधा दर्शन कराते हैं लाइव। तो यहाँ से हमारी यात्रा जो है कुछ स्टार्ट हुई है। 5 किलोमीटर है गौरीकुंड और अभी हम लगे हैं इतनी लंबी लाइन में। तो आपको ये लाइन जितनी आगे दिख रही है ना, इससे डबल पीछे है। और ये है सामने का व्यू। और ठंड इतनी है, पैर मेरे अभी से जवाब दे रहे हैं और ठंड लग रही है बहुत तेज़ वाली। हम लगे हैं अभी इस वक्त लाइन में। ये चने खा रहा भाई, चने खा के काम कर रहा है। ये देखो ये जा रहा है ऊपर से हेलीकॉप्टर, जिसकी सर्विस हमको मिल नहीं पाई, नहीं तो आज हम भी इसमें बैठे होते, वादियों के नज़ारे देख रहे होते। तो हम ये ब्रिज क्रॉस करते हुए, और वो लगी हैं सारी गाड़ियाँ। तो यहाँ से हमको गाड़ी तक जाना है, तो हम इस लाइन में लगे थे इसलिए ताकि हमको गौरीकुंड के लिए गाड़ियाँ मिल जाएं। तो आप अगर आ रहे हो तो ये पूरी लाइन में लगना पड़ेगा, और यहाँ से ये ब्रिज क्रॉस करके इन टेम्पो इन जीप में आपको गौरीकुंड तक छोड़ा जाएगा। ये सिद्धार्थ चल रहा है, तो ये यहाँ से ये आदमी ये भाई तो बोल रहा है पहली बार चलाना गाड़ी, और ये अभी चलाने का स्टाइल देखना आप इनका। 1 मिनट लगेंगे भगवान के पास पहुँचने के लिए, 1 मिनट। ये सीधा दर्शन कराते हैं लाइव। तो ये रहा रास्ता। किस तरीके से बैठे हैं इसमें, आगे वाली सीट पकड़ लेके सिद्धार्थ में ऐसे कुछ बस वैसे हमको टाइमिंग मिलता है जी, इससे आप जा सकते हो गौरीकुंड तक। 5 से 8 ट्रैकिंग। और यहाँ से मिलते हैं ये खच्चर, ये जा रहे हैं पूरा। इतने बूढ़े बूढ़े लोग हैं। ऐसे आ जाती है गाड़ी में। गौरीकुंड मार्ग, शिवालिक, केदारनाथ, और ये है पैदल मार्ग। और यहाँ से केदारनाथ लिखा है 16 किलोमीटर, बट चेक किया जाएगा कि कितना है। पीछे दिख रहा होगा सारे खच्चर ही खच्चर हैं, वो इतनी भीड़ जो दिख रही है। तो ये बेचारे सारे खच्चर होते हैं, और यहाँ से आपको ये छोटे छोटे झरने के मिल जाएंगे। और रास्तों में आपको खच्चरों से बच के चलना पड़ेगा। इनके गले में घंटी रहती है, उससे आप समझ जाएंगे कि पीछे कोई खच्चर है आपके या आगे से आ रहा है। और ध्यान नहीं भटकेंगे। रास्ते में बहुत कीचड़ है, तो कीचड़ों में थोड़ा सा चलना पड़ेगा आपको, और रास्ता पथरीला है। तो ये देखो सिद्धार्थ भाई जा रहे हैं, और ये बहुत लंबा रास्ता है अभी। तो ऐसे जाते हैं खच्चर ऊपर, और कुछ लोग ऐसे कांधों पे भी जाते हैं, 4 कांधों पे। जिनको शमशान जाना चाहिए वो केदारनाथ जा रहे हैं, वो भी ऐसे 4 जब आपके बस की नहीं हो तो मैं तो कहता हूँ मत जाओ। आपके फुल बस की हो तो जाओ। जैसे कि इनको देख लो, ये हट्टी कट्टी होकर घोड़े पे जा रहे हैं। ये भाई साहब पैर दिए भगवान ने 2 चलने के लिए, और चलेंगे नहीं, घोड़े पे जाएंगे पूरा। बहुत तकलीफ़ होती है मुझे ये देख के। हाँ सिद्धू भाई यहाँ पे आराम कर रहे हैं, मुँह छिपाते हुए। सिद्धू भाई वादियों में मत खो जाना आप। देखते देखते सिद्धू भाई वादियों में खो गए, यहीं से निकल लिए। ऊपर हेलीकॉप्टर उड़ रहा है, और क्या सीनिक व्यू हो रहा है सामने। मैं तो कह रहा हूँ यहीं रुक जाता हूँ। तो हम लोग यहीं पर आराम कर रहे हैं, मस्त एकदम। रात को आप देख रहे हो कहाँ पहुँच गया भाई, और मैं तो जा ही नहीं पा रहा यार। ये खड़ा हुआ है, फिर रहा कैमरा।
ये सिद्धार्थ खड़ा है। केदारनाथ पे हम आके यहाँ पर दो रास्ते हैं। ये वाला जो देख रहा हूँ मेरे लेफ्ट में वो है सीढ़ियों से, और ये वाला स्लोप सीधा सीधा। तो ये बहुत लंबा है एक्चुअली, आप देख सकते हो कितना ऊपर तक घूमा गोल गोल सी में। और वो वाला सीधा सीधा है पर सीढ़ियाँ हैं इसमें। हेलीकॉप्टर ने धोखा दे दिया मुझे। मेरी तो हिम्मत ही टूट गई। पर यहाँ का व्यू देखो यार, क्या शानदार है। मतलब अभी मैंने डॉक्टर से दवाई ली है क्योंकि हल्का सा फीवर सा आ गया था, बट अभी ठीक लग रहा है। चाय पिए, सही लग रहा है। ये आदमी, इसको कुछ नहीं हो रहा, ये सही बात है वैसे, बट ये मोटे गेंडी चमड़ी है इसकी। हम दुबले पतले लोग, ये हाथी चला जा रहा है। चलो अच्छा है, ये नहीं होता तो अपन तो लटक जाते यार, हिम्मत ही टूट जाती। पर भाई ने बहुत सपोर्ट किया, भाई तो सही है अपना है। अब व्यू देखो, ये देखो क्या सही पानी गिर रहा है भाई, झरना, वाटरफॉल। अभी हमें जाना है बहुत ऊपर, वो आपको ब्लू ब्लू शेड दिख रहे होंगे, शेड, तो उन्हीं के और ऊपर जाना है। मेरी हालत तो ख़राब है, एक बार ऊपर पहुंच जाऊं फिर अच्छे से पूरे नज़ारा दिखाऊंगा। हेलीकॉप्टर देख सकते हो आसमान में, ये रहा, एक के बाद एक आ ही रहा है यार। एक ये रहा, एक वहाँ पे है, तो हमको वहाँ पर जाना है। वो वाइट वाइट पहाड़ दिख रहा है ना, उससे पहले। और यहाँ का नज़ारा देखो आप यार, क्या तो सही है। अब पहाड़ों में मैगी खाने वाली रील अगर नहीं बनवाई सिद्धू भाई तो फिर क्या मज़ा है। कुछ नहीं करा है, अभी हमने 2-3 रील बनाई है यहाँ पर, तो आपको वो देखने को मिलेगी इंस्टाग्राम पर। तो आईडी आ रही है, फटाफट से फॉलो कर लो। इसको मत करना, इसको अनफॉलो करो। और ये अभी चढ़ाई आप बहुत ऊंची है, अभी भी हमें 2 घंटे लगेंगे ऊपर जाने के लिए। ये पूरा सी है ऊपर तक। तो हालत देख सकते हो। अभी जाके मैं थोड़ा सही हुआ हूँ, थोड़ी दवाई वगैरह खाई थी तब जाके सही हुआ। और यहाँ पर डॉक्टर की फैसिलिटी है, अगर आप फ्री ऑफ कॉस्ट, अगर आपको कभी भी कुछ दिक्कत होती है चढ़ने में तो आप नीचे है सर्विस, क्या था वो, चिकित्सा नहीं, चिकित्सा थी, जगह क्या थी, तो नाम एक्चुअली याद नहीं है, बता दूंगा, याद आ गया तो। भीम वाली पे वहाँ पे है हॉस्पिटल, तो वहाँ पे फ्री चेकअप होता है। ऊपर भी है बट मैंने नीचे चेक करा लिया था, तो अभी सही लग रहा है। अब हिम्मत आ गई, अब चलते हैं ऊपर। सिद्धार्थ भाई ने शॉर्टकट ले लिया, अब यहाँ से जा रहे हैं ऊपर। वैसे जहाँ से भी जा सकता था ये, बट भाई को बड़ा एडवेंचर का कीड़ा है। जा जा, आ रहा हूँ मैं भी, रुक जा। इतनी मेहनत के बाद अब सफल हुई है यात्रा। अभी भी यात्रा ख़त्म नहीं है, पर अब ये देखो बर्फीले पहाड़, क्या सही है। मतलब आप कैमरे से जज नहीं कर पा रहे होंगे, पर जो मैं आंखों से देख रहा हूँ वो मैं आपको बता नहीं सकता। फुल बर्फ़ ही बर्फ़ है, और यहाँ पे नीचे ये ग्लेशियर पिघलता हुआ पानी। और अभी हमें आना है बाबा के पास, वहाँ पर। ऐसे गिर जाते हैं। यहाँ से तो दिखना ही बंद हो गया प्रॉपर। इतना प्यारा व्यू कि कुछ दिख ही नहीं रहा है, चारों तरफ बादल ही बादल है। नेचर
नेचर ऑफ ब्यूटी। ये वाली चढ़ाई जल्दी कर दीजिए। हाँ, हम लोग बहुत ऊपर आ चुके हैं पहाड़ों में, और यहाँ पर आप देख सकते हो, वीडियो बनी बड़ा मस्त भाई है ना, मस्त। भगते आ रहे हैं, मोबाइल पकड़ के रखना ढंग से। अरे नहीं है, कहाँ ले आएंगे, क्या सही वेदर हो रहा है, पूरे बादलों के बीच में आ चुके हैं हम लोग। बादलों के बीच में ट्रैकिंग है। ओ भाई साहब, जन्नत के मजे हैं तो यहाँ पर है। हम आपको दिखाते हैं असली बर्फ, बर्फ जो हम देखने आए थे एक्चुअली।